लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे सर्दी, खांसी और गले की खराश से हैं परेशान तो पिएं प्याज का पानी। किस तरीके से पानी पीना है ये मैं आपको बता रहा हूं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे बोलना चाहूँगा, चैनल आपने अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन की घंटी बजा दें जिससे हमारे आने वाली सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिलें। साथ ही वीडियो लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड के साथ वीडियो शेयर भी करें। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। मौसम में बदलाव के कारण खांसी, जुकाम, गले में खराश होने की समस्या बढ़ जाती है। इम्यूनिटी पावर कमजोर होने के कारण भी कई बार लोग वायरल इन्फेक्शन की चपेट में आ जाते हैं। सर्दी जुकाम से राहत पाने के लिए लोग एंटीबायोटिक, घरेलू नुस्खों जैसे उपायों को आजमाते हैं। सर्दी जुकाम, गले में खराश की समस्या से राहत पाने के लिए आपने दादा दादी, नानी का नुस्खा सोशल मीडिया पे शेयर किया होगा, जिसमें उन्होंने प्याज का पानी पीने के फायदे के बारे में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि प्याज में पाए जाने वाले शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट में से एक क्वेरसेटिन है, जो हमारे शरीर में सूजन को कम करने, बैक्टीरिया के विकास को रोकने, प्रतिरक्षा स्वास्थ्य का समर्थन करने में मदद करता है। प्याज एलियम परिवार के पौधों से संबंधित है और ये अपने तेज स्वाद और औषधि लाभों के लिए जाने जाते हैं। सर्दी, खांसी, गले में खराश के लिए प्याज का पानी पीने के फायदे। तो पहला फायदा है एंटीबैक्टीरियल गुण है प्याज के पानी के अंदर। प्याज में एंटीबैक्टीरियल गुणों वाले कंपाउंड होते हैं जो सर्दी और खांसी पैदा करने वाले इन्फेक्शन से निपटने में मदद करते हैं। दूसरा फायदा है सूजन रोधी प्रभाव। प्याज में मौजूद सूजन रोधी गुण गले की खराश को कम करने में मदद कर सकते हैं। इसके सेवन से गले में होने वाली जलन से राहत भी मिलती है। तीसरा, कफ नाशक गुण। सर्दी जुकाम के कारण कफ की समस्या भी बढ़ सकती है, जिससे निपटने के लिए आप प्याज के पानी का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि ये कफ नाशक के रूप में काम करता है। प्याज का रस बलगम को साफ करने और खांसी के लक्षणों को कम करने में मदद करता है। चौथा, पोषक तत्वों से भरपूर। प्याज विटामिन्स, मिनरल्स, सोडियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम, फोलेट्स, आयरन जैसे गुणों से भरपूर होता है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीऑक्सीडेंट, एंटी एलर्जिक और एंटी कार्सिनोजेनिक जैसे गुण भी पाए जाते हैं, जो इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने में मदद करता है और वायरल इन्फेक्शन होने से रोकता है। कैसे करें प्याज के पानी का सेवन? तो आइए बताते हैं। प्याज के पानी का सेवन करने के लिए सबसे पहले एक छोटा प्याज लें और उसे बारीक काट लें। अब इसे एक छोटी कटोरी में पानी डालकर 6 घंटे के लिए रख दें। 6 घंटे बाद 3 बड़े चम्मच पानी को लें। आप चाहें तो भिगा हुआ कच्चा प्याज को चबाकर भी खा सकते हैं। ये आपके लिए सेहत के लिए भी ज़्यादा फायदेमंद साबित हो सकता है। प्याज का पानी हर व्यक्ति को सूट नहीं करता है, इसलिए अगर इसे पीने के बाद आपको एसिडिटी, हार्टबर्न, उल्टी जैसा अनुभव हो तो इसका सेवन ना करें। किसी भी स्वास्थ्य समस्या से निपटने के लिए, खुद को हेल्दी रखने के लिए आप अपना ये पानी, प्याज का पानी आप पी सकते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।